नमस्ते, मैं हूं लक्ष्मण प्रसाद शास्त्री और आप देख रहे हैं आर्षज्ञान चैनल। मित्रों, मैं आज आपको एक ऐसी दवा बताने जा रहा हूं जिसका सेवन करने से आपकी पुरानी जो खांसी है वो हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। आज का मेरा विषय है खांसी की अचूक दवा अडूसा। जी हाँ, इसके बहुत सारे नाम हैं। इसको जो है अशुड़ो भी बोलते हैं। ये जो है खांसी है, दमा है, सर्दी है, जुखाम है, नज़ला है, इन चीज़ों में बहुत ज़्यादा फायदेमंद है और आयुर्वेद में इसका विशेष प्रयोग किया जाता है और पुरानी से पुरानी खांसी ये ठीक कर देता है। इसको जो है इसके पत्ते फूल सुखा करके चूर्ण बना करके और आप खा करके ऊपर से पानी भी पी सकते हैं, परंतु सबसे ज़्यादा जो कारगर है वो है इसका काढ़ा। मित्रों, मैं सबसे पहले आपको ये बताना चाहता हूँ इसका काढ़ा कैसे बनाया जाता है। इसके जो है पत्ते हैं, डंठल हैं, इन सब को लेकर के आप एक बड़े से भगोने में डाल दीजिए और उसमें जो है 4 गिलास के करीब पानी डाल दीजिए। जब 4 गिलास पानी जो है जल करके 1 गिलास रह जाएगा तो उसमें जो है आप थोड़ा सा गुड़ का शक्कर मिला दीजिए और उसके पश्चात जो है आपका काढ़ा बनकर बिल्कुल तैयार है। अब आप जो है उसको किसी सुंदर सी शीशी में भर के रख लीजिए और जब आपके घर में आपके बच्चे, आपके परिवार में कोई बुजुर्ग जिसको खांसी हो तो आप उस काढ़े को पिलाइए। उसमें आप चाहें तो पीपली का चूर्ण और काली मिर्च का थोड़ा सा आप चूर्ण डाल सकते हैं उसको स्वादिष्ट बनाने के लिए। आप चाहें तो थोड़ा सा सेंधा नमक भी उसमें एक चुटकी डाल सकते हैं ताकि वो काढ़ा अत्यंत स्वादिष्ट बन जाए, जिससे आपको पीने में स्वाद भी रहेगा और वो दवाई का भी काम करेगा। तो मित्रों, ये आज मैं आया था कि किसी औषधीय वृक्ष की तलाश में, तो मुझे जो है इसमें सबसे पहले ये अडूसा मिला और ये पूरा का पूरा हमारे जो सहयोगी हैं वो हमारा कैमरा पर्सन वो ये सब दिखाएंगे पूरे जंगल को। यहाँ से दिखाइए। हाँ जी, दीपक जी आप यहाँ से दिखाइए। हाँ जी, ये पूरा आप देखिए, ये अडूसा का जो है पूरा जंगल है। ये आप देख लीजिए इधर भी, और ये विशाल जंगल पूरा अडूसा ही अडूसा चारों तरफ फैला हुआ है। तो मित्रों, ये जो है निरंतर सेवन करने योग्य अडूसा, इसको आप अच्छी तरह याद कर लें। इसका सबसे ज़्यादा फायदा जो है वो अमेरिका के वैज्ञानिकों ने अपने रिसर्च में ये देखा कि सबसे ज़्यादा खांसी की कोई दवा कारगर है तो वो अडूसा का काढ़ा है। इसलिए जब विदेशी दवाओं को आप पढ़ेंगे तो उसमें इसका विशेष रूप से वर्णन किया गया है। मित्रों, आपके गांव जंगल में आसानी से मिल जाता है यह पौधा, और इसको जो है आप अच्छी तरह पहचान लें और पहचानने के पश्चात आप अच्छी तरह पहचान लें। इसको पहचान लीजिए। इसके फूल होते हैं सफ़ेद सफ़ेद और वो बहुत मीठे होते हैं। तो इसका काढ़ा आप ज़रूर बना के पीजिए, अवश्य ही लाभ होगा। मित्रों, शेष जो है किसी नए विषय की जानकारी के साथ मैं अगले वीडियो में उपस्थित रहूँगा। आज के लिए इतना ही। मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।